किसी कवि की बड़ी प्यारी लाइन है। उन्होंने कहा, इस नवरात्रि में बड़ी जोर से जय माता दी की आवाज आई, लेकिन वृद्धाश्रम में फिर किसकी माया आई। यदि हम अपने मन में प्रत्येक मां के प्रति, स्त्री के प्रति सच्चा भाव और पवित्र भाव नहीं रख पाते हैं तो हमारी दुर्गा पूजा व्यर्थ है।